हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अनदर वीडियो। दिस इज अनवर सेकंड यू आर वाचिंग कंपनी सर्विस यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में जो कंप्लीटली फुल्ली जानकारी मिलने वाला है ये इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर और कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का जो फॉल्ट कोड आता है BS4 टाटा कमर्स जो गाड़ी है 3718, चाहे 4223, चाहे 4923, 4823 और 5525, ये सब जो गाड़ी है इसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा क्रैंकशाफ्ट एंड कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का फॉल्ट कोड आता है। ये हम जो सेंसर हाथ में ले रखा है तो इसको हमें जो मैनुअली कैसे चेक करेंगे जो ये सेंसर खराब है या चाहे वायरिंग में डिस्टर्ब है चाहे ECM में प्रॉब्लम है, तो ये कम्प्लीटली आपके पास डायग्नोसिस किट चाहे इनलाइन 6 चाहे इनलाइन मिनी होगा तो फॉल्ट कोड पकड़ने पाओगे। चाहे आपके पास कुछ भी नहीं है तो मीटर बोर्ड से एक्सीलेटर पैडल पंच करके फॉल्ट कोड देखने मिलता है। तो आपको ये वीडियो जरूर देखना है और इसमें जो हम वायरिंग डायग्राम लिखे हैं कॉपी में लास्ट में ये कम्प्लीटली जो आपको समझ में आए तो उसी तरह हम लिख के डायग्राम बनाया है। ओके भाई, तो वीडियो को एंड तक देखते रहे, स्किप ना करके देखे भाई। ये आपका जो किसी भी तरह का फॉल्ट इंजन कैमशाफ्ट चाहे इंजन क्रैंकशाफ्ट जो पोजीशन सेंसर का जो फॉल्ट कोड आएगा तो आपको इसी वीडियो में कंप्लीट सोल्यूशन मिल जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ हम बता देते हैं जो ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर में तो ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर ले आया हूँ। तो फ्रेंड्स, ये कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का ये इधर लॉक टूटा हुआ है, इसी के कारण ये कैमशाफ्ट सेंसर जो बाद हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसको जो हमें जो ये लॉक टूटने के वजह से ये बाद हुआ है तो हम इसको भी काम चला सकते हैं अलग से, ये लॉक को बाहर करके चाहे और भी कुछ करके। तो फर्स्ट ऑफ ये जो इस कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर में जो कोड आता है तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कोड आता है 778, 778, 731 और 23, 22 एंड 24, 68, ये चारों कोड आता है भाई। ओके, तो इसमें हम देखेंगे जो ये पहला हम इसका वायरिंग चेक करेंगे। ओके, तो वायरिंग में इसमें जो 3 वायर रहता है तो 3 वायर में एक में 5 वोल्ट सप्लाई और एक में ग्राउंड रहता है जो रिटर्न कहता है और उसमें एक सिग्नल जो सेंसर से ECM तक जाता है। तो ये हो गया। तो फर्स्ट ऑफ ये जो कपड़ा टूटने के कारण जो हमें कभी कभी ऐसा होता है कपड़ा टूटने के वजह से नया वायरिंग डालना पड़ता है या चाहे नया सेंसर डालना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये नया वायरिंग डालने का कोई ज़रूरत नहीं है, हमें सिंपली ये जो ये लॉक टूटा हुआ है इसको हम आसानी से काम कर सकते थे। तो फ्रेंड्स, इसमें जो तीनों पिन है हमें एक दिखा देता हूँ। ये जो आप देख सकते हो ये जो पिन है BS4 गाड़ी में जो बैकलाइट का जो पिन बैकलाइट का वायरिंग का जो है इसमें मिल जाएगा ये सब पिन। तो फ्रेंड्स, इसमें हम जो तीनों वायर निकाले हैं और इसमें हम दिखाएंगे जो कैसे हम चेक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ये जो रेड कलर का वायर इसको समझो रेड कलर का वायर, ये तो ब्लैक है और ये वाइट कलर का वायर है। ये तीनों कलर का वायर रहता है वायरिंग में, चाहे इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर चाहे कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर। ओके, तो फ्रेंड्स, ये इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर में जो रेड कलर आता है तो सपोज ये रेड कलर आया है तो इसमें 5 वोल्ट सप्लाई रहता है और इसमें रिटर्न रहता है, ग्राउंड रहता है और ये जो व्हाइट कलर का वायर रहता है इसमें सिग्नल जो सेंसर से ECM तक सिग्नल पहुंचता है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम चेक करेंगे कैसे जो ये सेंसर खराब है या ECM खराब है या वायरिंग खराब है। तो फर्स्ट ऑफ ये जो 5 वोल्ट सप्लाई चेक करना है इसमें, तो 5 वोल्ट सप्लाई इसमें लगा के यहाँ पर जो लॉक टूट गया तो ये ऐसा तरह करना है आपको, जो पिन घुसा के भी कर सकते हो। ओके, तो ये घुस गया, तीनों पिन बराबर घुस जाएगा, इसको टेपिंग करके घुसा देना भाई। तो ये आप देख सकते हो ये तीनों पिन घुस जाएगा आसानी से। तो इसको क्रैंकशाफ्ट जो पोजीशन सेंसर है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ये अच्छा काम करता है भाई। तो इसमें ये हो गया। तो इस तरह आपको जो बैठा लेना है और इसमें जो सेंसर कैसे चेक करें, तो ये आपका 5 वोल्ट सप्लाई हो गया रेड कलर का वायर में और ये जो ग्राउंड तो आप बॉडी से कंटिन्यूटी चेक कर लोगे जो ये ग्राउंड सही से मिल पा रहा है या नहीं। और ये जो सिग्नल जो वायर है वाइट कलर का वायर है इसमें 5 वोल्ट सप्लाई जाता है या नहीं। मतलब इधर से अब चाबी ऑन करोगे तो इसमें जो 5 वोल्ट सप्लाई थोड़ा दूर के छिल के आप देखोगे तो यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जब क्रैंकिंग करोगे गाड़ी स्टार्ट करोगे ये जो 5 वोल्ट सप्लाई है
वेरिएशन करेगा। तो फ्रेंड्स इसको मल्टीमीटर में जो वोल्टेज को सेट कर लेना है, 20 पे सेट कर लेना है मल्टीमीटर को। और उसके बाद ये जो आपको पकड़ना है एक ग्राउंड वायर में, जो एक ग्राउंड वायर है, और इसमें ऐसे करके वाइट कलर में इसको चेक करना है। इग्निशन 1 कंडीशन में मिल जाएगा आपका जो 5 वोल्ट सप्लाई। ओके, तो और इसमें जब गाड़ी स्टार्ट करोगे तो ये जो 5 वोल्ट से नीचे 2, 2.5, 3 ये ऐसा करके फ्लैक्चुएशन होगा। तो जब फ्लैक्चुएशन होगा तो ये सिग्नल वायर सिग्नल वोल्टेज जो है फ्लैक्चुएशन करेगा, तब आप समझ लेना ये सेंसर सही है। तो ये सेंसर में सिग्नल जो जा रहा है ठीक है। और कभी कभी ऐसा होता है कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर जो है डैमेज हो जाता है। कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर डैमेज होने के वजह से भी फॉल्ट आता है। और जो इसमें जो कैमशैफ्ट का जो गैपिंग जो है एयर गैप इसका थोड़ा बढ़ जाने के वजह से भी ये फॉल्ट कोड आ जाता है भाई। तो ये हो गया कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर का सिस्टम। तो ये कैमशैफ्ट जैसे ही आपको क्रैंकशैफ्ट में जो है, क्रैंकशैफ्ट में जो ज़्यादा से ज़्यादा फैन बेल्ट टूटने के वजह से आपको जो ये जो कपलर जो है इसमें कपलर टूटने के ज़्यादा चांसेस रहता है। तो उसमें तो आपको तो नया वायरिंग डालने की ज़रूरत है, लेकिन आप नया वायरिंग डालने चाहे कपलर नहीं मिला तो आपको ये तीनों पिन जो है, ये तीनों पिन काम आएगा भाई। तो इसको आप अच्छे से जो कलर कोड देख के आपको बैठा लेना है। इसको अच्छे से थोड़ा करके ये जो आप देख सकते हो ऐसे करके टेपिंग कर लेना है। थोड़ा 1-2 स्टेप ऐसा करके टेपिंग कर लेना है, क्योंकि ये अंदर कहीं आपस में ना सटे भाई। ओके, तो इस तरह आपको क्रैंकशैफ्ट पोजीशन सेंसर में ही ऐसे ही बैठा लेना है। ऐसे बैठा लेना है तीनों पिन। और जो ऊपर से वायरिंग आता है येलो कलर, सॉरी वाइट कलर, रेड कलर और ब्लैक कलर का, ये तीनों कलर का वायर आपको आपस में जोड़ लेना है। और इसमें आपको चेक करना है जो ये आपको सही से नहीं जा रहा है या नहीं, जो सिग्नल वोल्टेज। तो आप तीनों वायर में लगाओगे, लगा दिया तीनों वायर। तो आप जैसे कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर में चेक किया जो इसमें सिग्नल सही से आ रहा है या नहीं, तो ये आपको ये ग्राउंड में लेना है और इसमें वाइट कलर का वायर। तो आप इग्निशन ये सेंसर में लगा रहेगा और ये ऊपर से वायरिंग भी लगा रहेगा। तो आप ये जो इसमें 5 वोल्ट सप्लाई मिलेगा सिग्नल में, जब गाड़ी स्टार्ट करोगे तो ये जो 5 वोल्ट सप्लाई ये अब फ्लैक्चुएशन होगा, वेरिएशन होगा। लगभग ये जो 5 वोल्ट से ये 3, 2, 2.5, 1.5 ऐसा करके फ्लैक्चुएशन होगा, तब ये कोड आपका जो इनएक्टिव हो जाएगा। तो 699 और 234 ये सब कोड ज़्यादा से ज़्यादा आता है भाई। तो ये हो गया आपका जो मैनुअली आपको चेक करना है भाई। तो क्रैंकशैफ्ट कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर, तो इसका वायरिंग डायग्राम भी पिन के ECM का पिन भी हम बता देते हैं। तो थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगा, इसीलिए हम कोशिश कर रहे हैं जो फुल जानकारी दे। ओके, सो फ्रेंड्स आप वायरिंग डायग्राम देख लेते हैं और वायरिंग डायग्राम के साथ जो कौन सा फॉल्ट कोड है ज़्यादा से ज़्यादा है वो भी लिखा हुआ है, आपको दिखा देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो BS4 इंजन क्रैंक सेंसर वायरिंग डायग्राम यहाँ पर ड्रॉ किया हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन आपको सही से समझ में आए तो इसीलिए हम इतना मेहनत किया है। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ECM का ये पिन नंबर है GA1 का, और ये क्रैंक सेंसर का पिन नंबर है। तो फ्रेंड्स ये 5 वोल्ट सप्लाई जो रहता है रेड कलर वायर में, ये ECM का जो 41 नंबर पिन से क्रैंक सेंसर का 1 नंबर पिन में जाता है, और 28 नंबर पिन से ECM से रिटर्न जाता है, ग्राउंड जाता है 2 नंबर पिन में क्रैंक सेंसर का। और जो आपका 23 नंबर पिन से 23 नंबर पिन और 3 नंबर पिन जो है, ये 3 नंबर पिन से आप ये जो वायर है वाइट कलर का वायर रहता है इसमें, तो इसमें सिग्नल वायर रहता है, ये ECM का 23 नंबर पिन में जाता है। तो फ्रेंड्स ये हो गया इंजन क्रैंक सेंसर का वायरिंग डायग्राम। उसके बाद आप देख सकते हो कॉमन फॉल्ट कोड। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा जो फॉल्ट कोड आता है क्रैंकशैफ्ट पोजीशन सेंसर में, तो ये 689 जो ये 689 फॉल्ट कोड आता है। 2, 3, 4 ये दोनों कोड ज़्यादा से ज़्यादा आता है, और ये 1992 और 2321 ये बहुत कम आता है भाई। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो फ्रेंड्स
इसके बाद हम देख लेते हैं जो इंजन कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर जो है, इंजन कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर का वायरिंग डायग्राम। तो ये आप देख सकते हो इंजन कैमशैफ्ट पोजीशन सेंसर वायरिंग डायग्राम। तो यहाँ पर ये ECM का J1 का कपलर है और ये क्रैंक सेंसर का वायरिंग क्रैंक सेंसर सॉरी कैम सेंसर, ये कैम सेंसर। तो ये 6 नंबर ECM का 6 नंबर पिन से ये सप्लाई 5 वोल्ट जाता है, 5 वोल्ट सप्लाई जाता है कैम सेंसर में 1 नंबर पिन में, और 5 नंबर पिन से ये रिटर्न जाता है जो ग्राउंड कहते हैं, इसमें कैम सेंसर का 2 नंबर पिन में जाता है। और 53 जो 53 नंबर पिन और 3 नंबर पिन है, ये आप यारो देख सकते हो 3 नंबर पिन से ये 53 नंबर पिन तक ये सिग्नल जाता है। ये व्हाइट कलर का वायर रहता है भाई। तो ये आपको कंप्लीट समझ में आ गया। और ये आप देख सकते हो इसमें जो कॉमन फॉल्ट कोड आता है भाई, ये कॉमन फॉल्ट कोड जो 778731 23/22/2468। तो ये चारों फॉल्ट कोड ज़्यादा से ज़्यादा आता है, उससे ये 778731 और 2468 ये तीनों कोड जो मैक्सिमम केसेस मिलता है भाई। तो फ्रेंड्स ये था आज का जो कंप्लीट जो कैमशैफ्ट चाहे क्रैंकशैफ्ट सेंसर का जो किसी भी तरह का फॉल्ट जो किसी में वायरिंग में प्रॉब्लम है, चाहे ECM में प्रॉब्लम है या सेंसर में प्रॉब्लम है, आपको मैनुअली जो चेक करना है ऐसे चेक कर लेना है भाई। तो फ्रेंड्स ये आई होप ये वीडियो अच्छा लगा और मेरा मेहनत अच्छा ही होगा क्योंकि ये कंप्लीट सेटअप जो हम बताया है। और फ्रेंड्स ये इस वीडियो में 200 लाइक तो बनता है भाई, आप 200 लाइक होना चाहिए इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज़रूर लाइक करें भाई। ओके।